I just had to include this clip here. Okay, do not judge my hair. I have not washed it for 5 to 6 days now, and मैं पूरी रात चोटी बना के सोई थी. तो I had just opened my choti and I did not comb my hair. So please, my natural hair is not like that. It's because of not washing it for 6 days and tying it in a choti. Okay, let's get back to the video. I thought of vlogging today because ऐसे ही, and I was just about to tie my hair. Morning routine हो गया है. And as usual, मैंने नहाया नहीं है but one active change I'm trying to bring is to work out right after my morning routine gets over. I mean, breakfast के बाद, because खाली पेट हमसे workout नहीं होता. I need food in my body. तो yeah, breakfast is done, morning routine is done, and now I was just about to tie my hair for a workout. I have already set up my home gym, I'll show you. And I am in this attire. Vlogging from the phone today because the camera is being used by my mom. If you want to know what workout I do exactly, I do a mixture of two things. Yoga, because I love yoga. Yoga is like something I do for the soul as well. And of course, I love weight training. That's a very fun part of my workout routine. So the yoga part is already available for you. It's my mom's online wellness program. So if you want to do the exact same cardio workout I do, then get her plan. All you have to do is WhatsApp on 7718838817. You can enroll for a free trial also. There is one free trial that they're giving. WhatsApp your name and that you want a free trial and you will get one. So yeah, you can try that. I'm also working on bringing my weight training session to you, but usko thoda time lag jayega. To abhi ke liye yoga is there. Also, Haley, what is this way of sitting? I don't know, but it feels comfortable. The hairstyle I'm going to do is inspired by Debashree. She very recently uploaded a video of her workout hairstyles, and I'm so glad I watched it because workout karte waqt I do struggle with open hair because it gets stuck in the sweat, and I also struggle with tied hair because, as I shared in the last vlog, ek burden lagta hai, bojha lagta hai when hair is tied. But this hairstyle is doesn't even feel like a burden and still good. It's two Dutch braids. Yahan se aisa, I think my mom calls it Sagar Chotla, Sagar Choti. To yahan aise hu ki aise pura aata hai. To I'll tie it and show. See, I am done. I'm still not very good at it. Ki aisa side se na, I don't know. Like Debashree's look 10 times better. लेकिन ये काम कर देता है, यू नो, लाइक इट सर्व्स द पर्पस ऑफ नॉट बीइंग अ बर्डन ऑन माय हेड एंड स्टिल नॉट हैविंग हेयर इन माय फेस. तो बहुत अच्छा लग रहा है हेयर स्टाइल बांध के. अनदर थिंग आई वांटेड टू टॉक टू यू अबाउट वाज कि आई हैव ऑलवेज बीन वेरी इनसिक्योर अबाउट हाउ थिन माय हेयर इज, ओनली बिकॉज कंपेरिजन इन स्कूल, लाइक गर्ल्स यूज टू मेक फन ऑफ माई थिन हेयर, बट माई हेयर हैज ऑलवेज बीन लाइक दिस. इट्स जस्ट द टाइप ऑफ माई हेयर कि काफ़ी स्मूथ है. नेचुरली मेरे बाल काफ़ी स्मूथ है, लेकिन काफ़ी पतले हैं. They're very fine. Let me know if that has ever happened with you also. Even this took me back to all my school memories. जब बाकी लड़कियों की चोटी इतनी मोटी मोटी होती थी और मेरी पतली सी होती थी, I would get quite insecure. But those days are in the past. Now we work out. I'll see you after the workout. Done. I don't remember the last time I sweat so much during a weight training workout. So it is so nice. Yoga ke waqt hamesha mujhe satisfaction hota hai. But when I used to go to the gym for weight training, there's so much AC and cooling ki itna paseena jaldi se nahi aata tha. But I'm drenched in sweat. Another dirty thing I do hygienically is when my nails become even itne se bade na, and if I have accidentally scratched my head, तो उसमें ना थोड़ा डैंड्रफ जमा हो जाता है बिकॉज इट्स बिन 6 days आई हैव नॉट वॉश माई हेयर. तो माई हेयर गेट्स डैंड्रफ इफ आई डोंट वॉश इट. तो देन मैं ना ऐसे इसमें से डैंड्रफ निकालती हूँ, देखती हूँ, मज़ा आता है मुझे ऐसे गंदी चीज़ें करने में, बहुत मज़ा आता है. चलो, बट इट्स टाइम फॉर अ शावर. आई बिन वेटिंग टू वॉश माई हेयर, वेटिंग. तो लेट्स गो. जो पोस्ट वर्कआउट फीलिंग होता है ना यार, इतना अच्छा लगता है. कैसा भी बॉडी दिखे, बट यू फील गुड अबाउट योर बॉडी आफ्टर एवरी वर्कआउट. आई थिंक दैट्स बिकॉज ऑफ द हॉर्मोन्स लाइक द एंडोर्फिन्स एंड डोपामीन एंड एवरीथिंग, बट आई फील ग्रेट. आई एम ऑल्सो गोइंग टू डू माई अपर लिप्स एंड आईब्राउज टूडे. आई लव डूइंग माई आईब्राउज. तो हाँ, थोड़ी ग्रोथ बढ़ गई है, वो हम करेंगे. एंड लुक एट माई अपर लिप्स. तो आई विल शो यू आफ्टर द शावर हाउ दे लुक. एंड वी आर रेडी. आई वॉज मूविंग अ लॉट. सी, अपर लिप्स ऑलमोस्ट डन.
एंड आईब्राउज में उतना ज़्यादा फर्क नहीं है, बट आई एम लर्निंग टू गेट बेटर एंड बेटर एट इट विद एवरी सिंगल टाइम आई डू इट. एंड आई लव दिस टॉवल. आई हैव बीन यूजिंग दिस टॉवल, दिस सेम टॉवल, एज इन यही डिज़ाइन का टॉवल, बट आई हैड लाइक 4-5 ऑफ द सेम वंस सिंस द पास्ट आई थिंक एटलीस्ट 7-8 ईयर्स. तो वेल्सपन का ये टॉवल है. वेल्सपन की ना एक फैक्ट्री आउटलेट है मेरे गाँव में, अंजार से थोड़ा सा दूर. तो एवरी टाइम आई गो टू माई विलेज आई ऑलवेज गो टू द फैक्ट्री आउटलेट टू गेट मोर ऑफ द टॉवल्स एंड नाइस एंड कम्फर्टेबल बेड शीट्स. तो आई बीन यूजिंग दैट. दिस इज माई आउटफिट, एकदम सिंपल, एकदम खुला खुला, लाइक वेरी एयरी एंड ऑल कॉटन एंड कम्फर्टेबल. वन टिप दैट आई वॉन्ट टू गिव यू इज वेयर ब्रास. इट मेक्स यू फील सो गुड, बिकॉज मैनी टाइम्स आई एसोसिएट नॉट वेयरिंग अ ब्रा विद जस्ट बींग लेजी, कि पूरा दिन मेहनत करने के बाद जब घर पे आते हैं तब उतारते हैं. सो समटाइम्स व्हेन आई वेयर इट आई एक्चुअली फील सो गुड कि वाओ आई हैव टू गेट स्टफ डन, लाइक एंड देयर सपोर्ट. तो ट्राई एंड वेयर अ ब्रा इफ यू हैवंट वोन वन थ्रू आउट क्वारंटीन, इट एक्चुअली डज हेल्प अ लॉट. बट कॉटन वाले पहनना, बिकॉज गर्मी मुंबई में तो शुरू हो गई है. तो इफ यू गोना वेयर टिपिकल वो अलग मटेरियल वाला, तो इट्स नॉट गोना सूट यू. वेयर सुपर कॉटन वाले एंड it'll be nice. Also, I have been a very bad girl. I'm not clean my room today. See, it's a mess. Even the bed I did not do today. So that I will do after having lunch, because I am so hungry. तो ये बताना था कि इवन दो आई मेड द मॉर्निंग रूटीन, दैट डजेंट मीन कि सात के सात दिन मैं वो करती हूँ. हफ्ते में एक दो दिन तो ऐसे आते ही है, बट आई डोंट फील लाइक डूइंग इट एंड नॉट स्टिकिंग टू द रूटीन. सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू बी ईजी ऑन योर सेल्फ. आई एम नॉट ईजी ऑन माई सेल्फ ऑन मोस्ट डेज, बट आई एम लर्निंग टू गिव माई सेल्फ मोर स्पेस टू ब्रीथ. तो लेट्स गो एंड हैव लंच. खांडवी, मम्मा हैज मेड लॉट्स ऑफ खांडवी. मुझे अच्छा लगता है खांडवी. फॉर लंच देयर इज बीटरूट के पराठे, बीटरूट, कैबेज, कैरेट, लाइक वेजिटेबल्स के लोडेड पराठे. एंड देयर इज सूप. Loving it, loving it. Hi, I'm still shooting from my phone. Still the clarity has improved so much. So I think sunlight काफी अच्छा लगता है. So for the past three hours, I have just been working on the laptop. Before becoming a YouTuber myself, I used to think ये YouTubers क्या करते हैं पूरा time laptop पे? Like how can you have so much work? Don't you have a team that does all this for you? But there are so many things जो सिर्फ हम खुद ही कर सकते हैं. Like even if you hire an editor externally, वो आपको जो वीडियो भेजेंगे, most of the times you will have a few changes here and there, जो आप एडिटर को भी बता सकते हो. But personally I like to do them myself, because like I can change the whole feel of the video just by the kind of music I choose or by a few ums and ahs जो मुझे कट करने हैं यहाँ वहाँ. तो वो मैं एडिटर को पिक पॉइंट करके नहीं बताती कि 1:35 पे ये काट के दो. नो, आई जस्ट डू दैट माई सेल्फ. तो उसको यूजुअली एक दो घंटा लग ही जाता है पर वीडियो. एंड नाउ दैट माई मॉम हैज़ अर ऑनलाइन वेलनेस प्रोग्राम जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, तो उसके भी वीडियोज आई हेल्प हर इन शूटिंग एंड एडिटिंग दैट. सो उसमें टाइम लग जाता है. एंड देन ऑफकोर्स द यूजुअल ईमेल्स एंड स्ट्रेटजाइजिंग कॉल्स एंड ऑल ऑफ दैट. तो पिछले 3 घंटे से वो चालू था. आई वॉन्टेड टू शो यू माई वर्क स्टेशन. सो दिस डाइनिंग टेबल एरिया, एक्चुअली डाइनिंग टेबल पहले वहाँ हुआ करता था, बट मॉम शूट्स देयर, सो वी शिफ्टेड द डाइनिंग टेबल हियर. एंड बहुत अच्छा लगता है बिकॉज इज डायरेक्ट सनलाइट हियर, तो इट्स वेरी रिफ्रेशिंग. आई मेक इट अ पॉइंट टू सिट ऑन दिस स्टिफ चेयर एंड द डाइनिंग टेबल ओनली, बिकॉज जब मैं सोफा से वर्क करती थी, दीज आर ऑल वेरी कंफर्टेबल सोफाज. तो व्हेन आई यूज टू वर्क फ्रॉम हियर, इतना नींद आता है व्हेन यू आर ऑन अ सॉफ्ट सर्फेस. तो हमेशा एक टेबल चेयर पे ही करो. इवन आई डोंट हैव अ स्टडी टेबल, लाइक आई हैव इट बट इट्स इन माय स्टडी रूम, एंड दैट स्टडी रूम इज डैड्स वर्क स्टेशन ड्यूरिंग द क्वारंटाइन. सो आई हैव मेड माय वर्क स्टेशन हियर. सो मेक श्योर दैट यू आर सेटिंग अप अ सेपरेट कॉर्नर, बिकॉज दिस इज माई थ्योरी. आई डोंट हैव एनी साइंस टू बैक इट, बट आई फील के द बॉडी के नॉट डिस्टिंग्विश बिटवीन अ बेड एंड अनदर वेरी सॉफ्ट थिंग. सो दिस सोफा इज एक्सट्रीमली सॉफ्ट, सो दैट्स वाई आई कीप फीलिंग स्लीपी, बिकॉज आई एम ऑन अ वेरी कंफर्टेबल सा सॉफ्ट सा सर्फिस. तो आई डोंट लेट द बॉडी गेट कंफर्टेबल वन आई वॉन्ट टू वर्क. इफ एम वॉचिंग अ मूवी आई सेट ऑन द सोफा विद द लैपटॉप और द टीवी, बट वाइल वर्किंग नो. सो नाउ आई हैव एडिटेड द वीडियोज, वो बस अपने आप एक्सपोर्ट होकर अपलोड होंगे, एक आधा घंटा लगेगा. सो वी कैन डू द रूम नाउ, लेट्स गो. ऑल्सो आई हैव बीन एन एयरपॉड्स यूजर फॉर क्वाइट अ फ्यू मंथ्स नाउ, बट आई नेवर रियली अंडरस्टूड द हाइप और द रीजन वाई पीपल वुड पुट एयरपॉड्स टू क्लिक फोटोज. लाइक नहीं समझा मुझे वाई वॉज दैट अ ट्रेंड. आई हैव नेवर पर्सनली
done that. In fact, I make sure I have taken them off because it looks so weird ki photo khichte waqt you have earphones on, because in most cases when your camera is on you can't really listen to music. So see my wardrobe. How aesthetic is this corner? Like I love this corner. This is okay, these are pants, but my sweater collection, ahaha, which is why I wear sweaters. In one very recent video, someone asked me ki itni garmi mein tum sweater pehenke kyun video bana rahe ho. That's because I love those pieces of clothing, but as you rightly said, garmi mein main nahi pehen sakti. So only for the half an hour to 1 hour that I have to film a video, I wear it. And someone said ki AC mein baithe ho kya? So no, while shooting AC band hota hai aur fan band hota hai, but aapko disturbance aata hai background mein, like sound mein aayega. So nahi, I was sitting without fan and AC. I try and wear them for videos as much as possible because wo ek memory reh jati hai ki wah ye sweater itna acha lagta hai. So let us clean the room. Halat thodi aur bigad gayi hai. This pile of clothes was not there before. Ye sare 4-5 din ke dhoye hue kapde mere jama hue hai and I have not put them away. Aaj mujhe subah bahut zor ki daat lagi hai for that, which is why I bought all of them in my room. Wo na dining table pe pade the, to my mom lost it on me today ke tujhe roz bol rahi hu main rakh de jagah pe. How do you not understand? Because dining table bhar chuka hai ab. So I just dumped them all in my room and she saw and she's like, to wahan se utha ke yahan pe dal diya. And then I was like, mera room, main kar lungi mere time pe. To apna time aa gaya, got to do it now. One thing I always do is I shut my windows by 6 PM because somehow machhar badh gaya hai, machhar and all other insects. I have a theory ki it's probably because pollution kafi kam hua hai and human activity kam ho gayi hai, so the other insects and living beings are thriving. So 6 PM all windows shut, warna ek baar na main bhool gayi thi 7:30 tak, and that night was tough. Okay, that night was tough. Another thing, you have to listen to Anushka Shankar's songs. I have to thank Larissa for this, Larissa Deesa, because she had put up an Instagram story recommending her music, Anushka's music, and it is so good. Main nahate waqt wahi sunti hu most of the times while working out and doing yoga. I listen to that while cleaning, while everything, because it's so calming. My favorite song right now is Sea Dreamer. I will leave a link to it in the description box below. Bas ek baar jaake sunna yaar, bahut acha gana hai. So now I'll get back to cleaning. Like I really just want to sit and talk to you right now so that I can procrastinate cleaning, but it's gonna make me only uncomfortable jab raat ko itne mess mein sona padega. To kar leti hu saaf abhi. I know aadha hi room saaf hua hai and main gayab ho gayi. So that was because सारा भाई का बहुत अच्छा एपिसोड चल रहा था. आई हैव बीन ऑब्सेस्ड विद सारा भाई. लाइक मैं और मॉम डैड खाना खाने टाइम पूरा टाइम वही देखते हैं. आई थिंक वी हैव रीच्ड एपिसोड नंबर 51. माय टू फेवरेट एपिसोड्स आर द वन जहाँ पे मोनिशा सोफिस्टिकेटेड हो जाती है, वो मुझे बहुत अच्छा लगता है. एंड सेकेंड, आई जस्ट सॉ इट, जब भी मोनिशा को ये सपना आता है कि माया हैज बिकम मिडिल क्लास, ओ माय गॉड, ये दोनों एपिसोड मेरे फेवरेट है यार. तो वो माया बिकमिंग मिडिल क्लास वाला एपिसोड चल रहा था अभी, विच इज वाई आई रैन आउटसाइड टू सी इट. एंड देन मुझे इतनी भूख लग गई कि आई डिसाइडेड टू हैव डिनर, एंड मैंने 6:30 बजे ही डिनर कर लिया है. तो नाउ आई एम अ लिटिल कंसर्न कि मैं डिनर के टाइम पे क्या करूंगी, एंड डाइट थोड़ा ओपन इश्यू हो गया. बट आई हैड सोया भुर्जी एंड बॉयल किए हुए ड्रमस्टिक्स, तो हेल्दी खाया है. बट अब थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा कि डिनर एकदम हैवी ना हो. सो नाउ अभी मैं बर्तन करूंगी. वन थिंग दैट आई हैव चेंज्ड इन माई बर्तन रूटीन, माई दद्दू कॉल्स इट BJP रूटीन, बर्तन झाड़ू पोछा. मस्त नाम लगा, लाइक आई फाउंड इट वेरी फनी द फर्स्ट टाइम ही टोल्ड मी अबाउट इट. तो हाँ, बर्तन खाना खाने के बाद अगर मैं तुरंत वही बर्तन धोके रख देती हूँ ना, तो नंबर वन बहुत सारे बर्तन जवान ही होते, नंबर टू खाना एकदम आसानी से निकल जाता है. लाइक द फूड इज सूखा हुआ नहीं होता ना, अभी तक गीला होता है, तो थोड़ा सा पानी डाला कि खाना निकल जाता है, तो उसको रगड़ना नहीं पड़ता. सो लेट्स गो एंड डू जो वो बर्तन जिसमें मैंने अभी खाया, एंड जो एक दो बर्तन ऐसा पड़े होंगे शायद, तो वो भी कर लेते हैं, फिर अपन रूम साफ करते हैं. बट काफी इट्स बिकम बेटर, थोड़ा सा ही बाकी है. आई थिंक जस्ट अ पाइल ऑफ क्लोथ्स आई हैव टू पुट बैक इन द कबर्ड, तो इतना तो कर लेते हैं, लेट्स गो. बट बिफोर दैट आई थॉट ऑफ कमिंग आउट एंड लुकिंग एट द स्काई एंड इट्स सो प्रिटी, इतनी अच्छी हवा आ रही है, यू हैव टू सी इट, लुक.
look at it. Upar yahan pe to koi clouds nahi hai, but this area where the sun is setting. A few years ago, I used to sit and watch the sky for hours and hours and hours. वो मैंने अभी बंद कर दिया है एंड अब मैं फ़ोन देखती हूँ घंटों तक, बट ऑफ कोर्स गोइंग टू रीस्टार्ट इट. डिस्क्लेमर, व्हाट आई एम गोइंग टू शो यू कैन लुक डर्टी, तो इफ़ यू गेट ग्रोस्ड आउट बाय ईटन फूड तो 10 सेकंड के लिए स्किप कर दो. बट व्हाट आई एट वाज दिस. सो आई डोंट नो हाउ टू एक्सप्लेन इट टू यू कि मैंने क्या खाया. तो मैंने वो बॉयल करके खाया, मुझे बहुत पसंद है. यूजुअली गुजराती में बेसन वाला सब्जी बनता है इसका, बट आई डोंट लाइक दैट बेसन वाला सब्जी. आई लाइक जस्ट प्लेन बॉयल्ड शिंग अलॉट. तो एवरी टाइम दैट सब्जी वाला आता है नीचे, मैं मम्मी को बोलती हूँ कि एटलीस्ट 2-3 स्टिक मेरे लेके आना, बिकॉज मुझे रोज खाना पसंद है. इट्स वेरी वेरी हेल्दी ऑल्सो. एंड आई हैड सोया भुर्जी. एंड अगेन इफ यू गेट ग्रोस्ड आउट बाय यूज बर्तन, और 10 सेकेंड स्किप कर लो, बिकॉज आई वॉज अबाउट टू शो यू कि इतने से ही बर्तन हैं लंच के बाद से. तो आई थिंक मॉम डैड का थोड़ा खाने का प्लेट है, चाय है एंड मेरे बर्तन. लेट्स डू इट. मीम कि अपने मर्जी से बर्तन करना इज सो थेरेप्यूटिक, बट अगर कोई हमें ऑर्डर दे जाओ और बर्तन करो तो करने का ही मन नहीं करता. सो बिफोर एनी वन आस्क्स मी टू डू द बर्तन, मैं सुमड़ी में करके चले जाऊंगी. फिर वो सब जो एड्स आ रहे थे ना कि लिक्विड से बर्तन अच्छे से होते हैं, आई अग्री. लिक्विड से करने में मुझे बहुत आसानी पड़ती है यार. तो आधा खत्म हो गया है, आधा बाकी है अभी तक. बट ऐसा सारा भाई देखते देखते थोड़ी सी मोनिशा की हरकतें भी अच्छी लगने लगती है. तो आई नो कि द लिक्विड इज मोर एक्सपेंसिव देन द टिक्की, तो आई मिक्स टू आई यूज इट ताकि वो थोड़ा लेट खत्म हो, थोड़ा ज्यादा चले बेसिकली. आई एक्चुअली हैव बहुत सारे अच्छे अच्छे बर्तन धोने के चीजें. यू सीन आई ट्राई वियर्ड आइटम्स ऑल द टाइम, तो आई कांट फाइंड इट यार. एक बार वो मिल जाए तो जेन्युइनली बर्तन धोना बहुत आसान हो जाएगा, बट आई हैव टू सिट एंड लुक फॉर इट आराम से. चाय के कप्स आर द वर्स्ट यार. उसमें चाय के कप्स एंड चाय की तपेली इतना घिसना पड़ता है. आई डोंट लाइक इट, आई रियली डोंट लाइक इट. मैंने ना कल एक बहुत मस्त जोक मारा, तो कल के बर्तन डैड ने किए थे बिकॉज आई वॉज वेरी बिजी विद अ प्रोजेक्ट. तो मैंने मम्मी को पूछा कि कौन बर्तन ज्यादा अच्छे से करता है, डैड या मैं. तो मॉम ने बोला कि बेटा बुरा मत मानना, बट डैड काफी बेहतर तरीके से बर्तन धोते कंपेयर टू यू. तो आज की ठीक है, अब से डैड बर्तन करेंगे. इसलिए मैं ना बहुत कंजूसों की तरह साबुन यूज करती हूँ यार, मैं बहुत कम साबुन यूज करती हूँ, तो उस वजह से काफी बर्तन चिक्कट रह जाता है. सो आई शुड स्टार्ट यूजिंग मोर सो. तो ऐसे टाइम पे मुझे बहुत डर लगा रहता है कि वापस साबुन मिलेगा कि नहीं मिलेगा, सारा साबुन खत्म हो गया तो क्या होगा. तो इसलिए मैं बहुत कम कम साबुन यूज करती हूँ. आ गई चाय की तपेली. अनदर रियली बैड फीलिंग इज थिंकिंग कि सारे बर्तन हो गए बट यू सी 3 मोर बर्तन इन फ्रंट ऑफ यू, तो नहीं अच्छा लगता यार. ऐसे एक सैटिस्फैक्शन हो जाता है कि वाह सारे बर्तन हो गए, बट देन देयर इज मोर. एंड वन लास्ट बुराई इज के जो मोरी रहता है, डोंट नो व्हाट टू कॉल इट इन इंग्लिश, बट वो साफ करना, उसमें जो छोटा छोटा खाना स्टिक हो जाता है ना, उसमें मजा नहीं आता है. पहले तो मुझे इतना इशू था, मैं खुद से कर ही नहीं पाती थी, मुझे मम्मी को बुला के उनसे ही फिकवाना पड़ता था. बट नाउ आई एम गेटिंग यूज टू इट, बट इट स्टिल मेक्स मी फील थोड़ा सा कि कितना गंदा है. बट अपना ही खाना है यार, मतलब इट्स बेटर. आई डोंट नो, लाइक सीइंग एंड नोइंग ऑल दिस आई फील कि मेरे को ऐसा लगता होगा यार कि कितने अलग अलग घरों का ऐसा जूठा खाना अपने हाथ से साफ करना फेंकना, तो इट्स मेकिंग मी थिंक अ लॉट ऑफ थिंग्स. Dun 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 dun. This is called dabbing, na? Like
ऐसा होता है. आई डोंट थिंक आई हैव एवर डन इट. अभी चलो रूम भी फिनिश कर लेते हैं, बस 10 मिनट का काम है, तो अच्छा लगेगा कि सारा ऐसा घर गुत्ती काम हो गया. Whenever I feel hot, अभी बर्तन करते वक्त मैंने कुछ भी पंखा और एसी चालू नहीं रखा था, तो आई लाइक टू यूज ऐसे छोटे से क्लिप्स. हाउ क्यूट इज दिस, इतना छोटा है. ये मैं 10 रुपीज का ले आई थी कांदिवली मंगलदास मार्केट से. तो ये क्लिप्स से भी मुझे बर्डन नहीं लगता, बिकॉज इट्स जस्ट कलेक्टेड माई हेयर, इट्स देयर्स नो वेट ऑन माई हेयर. तो आई डोंट दैट व्हेन आई फील हॉट. सलाह हे संपूया, माझी मराठी एक्चुअली खूप चांगली आहे, म्हणजे ऍक्सेंट इज डिसेंट आय फील, आणि प्रोनाउन्सिएशन पण असं चांगलं आहे, आणि वोकॅबलरी पण मला असं बहुतेक माहीत आहे. म्हणजे आय नो मी खूपच इंग्लिश यूज केला आता लास्ट 2-3 सेंटेन्सेसमध्ये, पण मला वाटतं मी बेसिक मराठी बोलू शकते. लाईक आय थिंक Q&A तर डेफिनेटली पॉसिबल आहे, Q&A आणि मे बी स्टोरी टाईम ऑर गेट रेडी विथ मी. तर तुम्ही मला सांगा तुम्हाला मराठीत व्हिडिओ हवं का, मग मी बनवू शकते. मराठी गुजराती कच्ची हे 3 लँग्वेज मला खूप चांगलं, आय नो द वर्ड, खूप चांगलं पद्धतीने येतात, पण पद्धती याच्यासाठी नसतं. पण तरी मी मराठी बोलू शकते, आणि हे सगळं माझ्या आजोबांमुळे. आजोबांनीच मला शिकवले, कारण ते कोल्हापूरला आजोबांचा जन्म झालेला, आणि त्यामुळे त्यांना मराठी खूप मस्तपैकी येते. तर त्यांनी मला लहानपणापासून शिकवली मराठी, खूप पेशन्सनी शिकवली, आणि त्यामुळे मला येते. तो थँक्यू, हे होती माझी अवॉर्ड एक्सेप्टन्स स्पीच. मी चालली आता रूम साफ करायला. यू मस्ट बी वंडरिंग की ओ मॅडम बाल्टी लेके कहां चली. तो सम क्लोथ्स रिक्वायर हँड वॉशिंग, लाईक एस्पेशली सम रिली फॅन्सी एज ब्रास, दे कॅन बी पुट इन अ मशीन. सो दॅट्स वाय आय लाईक लव ज़िवामे, नॉट स्पॉन्सर्ड एट ऑल. यू नो वेन एवर आय वर्क विथ ज़िवामे आय ओनली डू हॉल्स विथ देम मोस्ट ऑफ द टाइम. तो आय लव ज़िवामे ब्रास फॉर दॅट, बिकॉज आय कॅन लिटरली जस्ट टॉस देम इन द मशीन. बट सम अदर ब्रास दॅट आय हॅव फ्रॉम अदर ब्रँड्स, ओ गॉड, आय हॅव टू वॉश देम बाय द हँड, अँड मेको नाही मजा आता. ओके, आय डोंट लाईक एक्स्ट्रा थिंग्स, लाईक फॉर दॅट मॅटर आय वॉन्ट अ डिश वॉशर ऑल्सो, ओके. जसे मशीन में कपड़े धुल जाते हैं वैसे बर्तन भी धुल जाए. एंड आई वॉन्ट अ वैक्यूम क्लीनर ऑल्सो, दैट्स इट. आई थिंक दैट्स माई विश लिस्ट. आई डोंट थिंक आई वॉन्ट अ न्यू फोन, इवन दो दिस वन इज ब्रोकन, एंड आई डोंट थिंक आई वॉन्ट एनी न्यू कैमराज और एनीथिंग, बट आई जस्ट वॉन्ट थिंग्स विच आर गोइंग टू मेक डेली लाइफ सिंपलर. सो आई डोंट नो वाई आई एम टॉकिंग टू यू अबाउट दिस इन द मिडल ऑफ क्लीनिंग द रूम, बट जब भी थॉट आता है जस्ट सिट डाउन एंड टॉक टू यू, बिकॉज समटाइम्स थॉट्स ना गुम हो जाते हैं. तो अनदर फ्रेंडली रिमाइंडर लेडीज एंड जेंट्स, अगर आपके टूथब्रश होल्डर है आपके बाथरूम में, प्लीज उसे साफ कीजिए, बिकॉज एक साल से ये है मेरे पास, एंड मैंने इसको पूरे एक साल में साफ नहीं किया था, और आज मेरी अंदर नजर पड़ी एंड इट वॉज सो डर्टी. आई एम ऑल्सो वरिड बिकॉज ये वाला ऊपर से खुलता नहीं है, तो इतने छोटे छोटे होल्स में से मैं कैसे साफ करूंगी, आई डोंट नो, बट आई गॉट टू क्लीन इट बिकॉज इट्स सो डर्टी. कि इसमें टूथब्रश और जीबी मतलब टंग क्लीनर रखना इज सो अनहाइजीनिक. तो या पुटिंग दिस इन द वॉश. यू मस्ट बी वंडरिंग के ब्रो समर में इतना मोटा सा ब्लैंकेट, लाइक इज एवरीथिंग ओके विद यू. सो आई डू एक्चुअली हैव माई फेवरेटेस्ट शॉल, आई शो यू इट. इट्स दिस शॉल जो हिमानी भावनगर से लाई थी, बिकॉज एवरी टाइम आई वुड स्लीप ओवर एट हर प्लेस आई वुड ऑब्सेस ओवर द शॉल, कि कितना सॉफ्ट है, कितना कंफर्टेबल है. बट विंटर जस्ट गॉट ओवर अ फ्यू वीक्स अगो, एंड विंटर में मैं इतना मोटा धड़का लेके सोती हूँ. धड़का इज अ वेरी थिक ब्लैंकेट. सो आई हैव द हैबिट ऑफ हैविंग समथिंग हैवी ऑन माई बॉडी. मुझे शांत फील होता है, अच्छा फील होता है, थोड़ा सा मसाज वाला फीलिंग आता है. तो नाउ आई एम नॉट एबल टू स्लीप विथ समथिंग सो लाइट वेट, तो आई नीड दैट. एंड आई एम स्टिल एबल टू स्लीप विथ 25 पे एसी फॉर अ लिटिल बिट ऑफ टाइम. जैसे रूम कूल हो जाता है बस फैन में आई एम एबल टू स्लीप विद अ धड़का, लाइक माई बॉडी इज अडैप्टिंग, विच इज ग्रेट.
I want to show you what mom is doing before I show you my planner. Wait. See what my mom is doing? She's making tadka. Oh, wow. She put so much of nice tadka on the khandvi. Wow. Wow. So my dinner is actually sorted. मैं खाऊंगी खांडवी और लंच में से आधा पराठा बच गया था and that पराठा was so heavy. So just have a paratha and that khandvi and I'm good to go. I wanted to show you my planner. Let's open April. Yeah, I haven't filled this. Like April was a very weird month for me. So I have started marking my hair wash days. So 23rd को किया था. उसके बाद सीधा 1, 2, 3 चार चौथे दिन पे मैंने किया अनदर हेयर वॉश एंड एस इज फॉर शेविंग बिकॉज मुझे बार बार भी ब्लेड लगाना नहीं पसंद एंड नाउ लेट्स गो टू मे इट्स जस्ट सेकेंड ऑफ मे टुडे तो फर्स्ट में जी लिया तो उसको हम करेंगे टिक मार्क सेकेंड पे हमने किया है हेयर वॉश सो आई कैन गेट टू ट्रैक कि मैंने एक हफ्ते में कितनी बार बाल धोए आई लव कीपिंग अ ट्रैक ऑफ ऑल दिस माई हेयर गेट्स ग्रीसी इन टू डेज आई हैव अ वेरी ऑयली स्कैल्प सो दिस टाइम आई वॉज एबल टू पुल इट इन 5 days विच इज ग्रेट आई फील कि जितना कम बाल धोए उतना बेटर है तो प्रीवियसली मैं हफ्ते में 3 से 4 बार बाल धोती थी बट एक्टिवली आई एम टेकिंग एफर्ट्स टू ब्रिंग इट डाउन टू 2 to max 3 टाइम्स अ वीक तो धीरे धीरे 1 to 2 टाइम्स पे आ जाएगा सो दिस वॉज अ गुड सक्सेस आज 2nd May है तो यू विल बी सींग दिस टुडे ओनली एंड आई थिंक दैट ब्रिंग्स मी टू द एंड ऑफ दिस व्लॉग बिकॉज नाउ आई विल सिट एंड एडिट दिस आई थिंक अभी कुछ 7:30-8 बजे तो दिस विल टेक मी एटलीस्ट 2 to 3 आवर्स टू एडिट तो 10-11 बजे तक तो ये व्लॉग एडिट हो जाएगा बीच में मैं खांडवी और पराठा खाऊंगी दैट्स लाइक आई थिंक द फाइनल मील फॉर द डे डोंट थिंक आई ईट वेरी लेस बिकॉज दैट पराठा वॉज ह्यूज एंड इट वॉज वेरी हैवी उसमें स्टफिंग काफी ज्यादा था एंड आई डिडंट शो यू माय ब्रेकफास्ट आल्सो तो दिस वाज नॉट अ फुल ऑन व्हाट आई ईट इन अ डे आई आल्सो हैड अ मैंगो एंड आई हैड ग्रीन टी तो वो सब मैं बताना भूल गई तो आई विल ट्राई टू मेक अ व्हाट आई ईट इन अ डे एंड आफ्टर फिनिशिंग द एडिट ऑफ द वीडियो आई विल सिट एंड वॉच दिस मूवी कॉल्ड भूत आई थिंक दिस इज बेस्ड ऑन रियल इवेंट्स आई एम नॉट श्योर मैंने सिर्फ सुना है बट इट्स लाइक अ हॉरर मूवी एंड आई हैवंट वॉच्ड अ हॉरर मूवी इन मंथ्स सो आज सैटरडे नाइट है तो आई डिजर्व इट आई थिंक टू सिट एंड वॉच अ मूवी आज वैसे भी काफी काम किया आई हैवंट लेज्ड अराउंड अ लॉट सो आई होप यू एंजॉय दिस व्लॉग आई व्लॉग अ लॉट मोर आई पुट अ लॉट मोर वीडियोज आउट एंड बी सेफ एंड ऑल माई लव टू योर फैमिली आई विल सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो अंटिल देन गुड बाय Call us crazy, but things are finally right.